ऐसे टाइप जो भी ड्राई ग्राइंडर होता है रिपेयर करने सब जब लेके आता है आपको ऐसे प्ले देखने को मिलते हैं, साउंड हो रहा है, तो आप इसको क्या करते हो, बैरिंग को चेंज कर देते हो। बैरिंग तो बड़े से चेंज होता है, बड़े से मूव करते हैं। इसमें एक प्रॉब्लम ज़्यादा देखने को मिलता है, मशीन जब भी चलते बहुत ज़्यादा हीट होता है, उसको रिपेयर आप नहीं कर पाओगे कितना बार भी आप बैरिंग उसको चेंज कर दो। ये डंगचंग कंपनी का मशीन है, मैंने ऐसे बहुत सारे मशीन को रिपेयर किया है। बैरिंग चेंज करने के बाद मशीन में हीट स्टार्ट हो जाता है, मशीन में इतना हीट होता है मशीन को चला नहीं पाते हैं, कारण हमें पता नहीं चला है। मैंने एक मशीन ऐसे रिपेयर किया था, बहुत ज़्यादा हीट हो रहा था, कस्टमर को मैंने नया मशीन खरीद के दिए हैं, तो मेरे को भी पता नहीं चलता है इसमें क्या फिटिंग्स है। इसको खोलने के बाद बैरिंग चेंज करने के बाद मशीन इतना हीट क्यों होता है, तो इसके अंदर जो बैरिंग फिटिंग्स है कुछ अलग होगा। तो ऐसा हो सकता है मार्केट में जो चालू बैरिंग में फिटिंग कर रहे हैं इसके फिटिंग्स और वो बैरिंग का फिटिंग्स अलग है, इसी वजह से ऐसे प्रॉब्लम हो रहा है। तो मेरे को जानकारी नहीं है, मैंने रिपेयर करके भी देखा है,